सीजन खत्म होने के बाद ऑर्डर आया। चमक गई अब तो मेरी मशीन। अब रख देता हूँ, सीधा रब्बी के सीजन में निकालूंगा। अब कौन फोन कर रहा है? अबे हेलो हर्ष, धान काटना था 4 घंटे का, खेत में मशीन तो लेके आ। अबे साले, आज तक की क्या तू सोया था क्या? अभी पूरी मशीन धुल डाल के अच्छे से रख दिया हूँ। अब नहीं लाता मैं तेरे खेत में। साले तूने अगर मशीन नहीं लाया ना, पिछले 8 घंटे के पैसे नहीं दूंगा। अबे लऊ करे चाह रहा हूँ। अबे अब भी जल्दी नहीं कर रहा हूँ तेरे खेत के लिए। हो गया बे तेरा धान काट के। कितने रुपए हुए? 2000 रुपए। पैसे कब देगा? धान तो चुरके होने दे। अच्छा हुआ दे दिया। कच्चा कच्च मारता जूतों से। अब पैसे नहीं मिलेंगे।